السلام عليكم everyone. Hope I am audible and the screen is also visible. Anyone can drop a message in the chat box regarding am I audible and the screen is visible or not. Okay, fine. So let us start now. Last time we were discussing regarding sort command which acts as a filter. Okay, simple filter mana jata hai. So today we'll see some more and very important filters. One is called as grep, grep, and maybe in the next class we may discuss about another filter which is called as sed, SED, stream editor. Basically that is an editor, but that is a stream editor and that works on the command line itself. It doesn't open like V editor. And before going to this grep filter, we have one more command that acts as a filter sort of. So that is called as translate command, and that is written as tr. Now regarding sort command or cut command, so in that case we had seen हमारे पास जो है जो भी हमने cut command की use की थी, तो we had used delimiter in that case, and cut command we usually you know provided it with the option for displaying a particular column. In that case, okay, कि कौन सा कॉलम मुझे अपने डेटा में से कट करके डिस्प्ले वगैरह कराना है. Simply in case of sorting also हमने जो है commands जो है ascending order, descending order, फिर उसके साथ other options like head command use करके we can display only you know fav lines or the beginning of fav lines in that case. ठीक है, so that was regarding either column or either entire row or a tuple जो हम database में use करते हैं words के लिए. तो ये जो tr हमारे पास है which stands for translate, this basically will be implemented on individual characters. ये individual character पे हम apply करेंगे as compared to the previous ones which were either applied on entire line, entire database, ठीक है, या column में cut वगैरह जो हमने use किया था, तो ज़्यादातर हमने कॉलम्स के लिए ही यूज़ किया हुआ था. तो ठीक है, तो सॉर्ट में अगर हम बात करेंगे, वी कैन डिस्प्ले ओनली फ्यू नो लाइन. जैसे मैंने आपको लास्ट क्लास में भी वर्बली कहा था, लेट अस सपोज वी हैव सम फाइल्स एंड मेरे पास एक फाइल है ABB2, तो लेट मी डिस्प्ले द कंटेंट्स ऑफ ABBB एंड 2. आई कैन सी आई हैव सम मेड सम मॉडिफिकेशन दैट. तो यहाँ आप देख सकते हो यहाँ जो हमारे पास डेटा है, द डेटा इज लाइक 2/3/4 देन 54/12, इट इज़ इन अनसॉर्टेड मैनर. ठीक है, अब इसके बाद जो हमारे पास है डेटा, अब मैं इस डेटा को सॉर्ट करके, बिकॉज मैंने कहा था ना आपको कि समटाइम्स वी मे नो कि जो फाइल मुझे चाहिए या मुझे देखना है या उस फाइल में से कुछ डेटा अगर मुझे देखना है, दैट माइट बी फर्स्ट 10 लाइन, वो डेटा जो मुझे ज़रूरत है, बिकॉज इट इज़ सॉर्टेड इन अल्फाबेटिकल और इन सम पर्टिकुलर ऑर्डर, अगर नंबर्स है इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर. तो इन दैट केस हम क्या कर सकते हैं, वी माइट सिंपली यूज हेड कमांड अलॉन्ग विद दिस. ठीक है, तो हेड कमांड वगैरह हम यूज़ कर सकते हैं. इन दैट केस वी कैन सिंपली डू वन थिंग, वी कैन सिंपली राइट सॉर्ट जैसे हमने लिखा हुआ था. ठीक है, सिंस इट इज़
there is some modifications in it, 2/3/ and something more. Let's see first of all what is the outcome of this. So 2 12 12 27 38 54 54. Okay, ab numbers ko maine sort kiya. I can modify the same by just using a pipe. मैंने पाइप यूज किया, देन आई कैन राइट हेड डैश नंबर कितने, दो, दैट मींस फर्स्ट टू लाइंस ओनली. सो इफ आई प्रेस एंटर यू कैन सी बोथ आउटपुट्स आर ऑन द स्क्रीन. अगर मैंने हेड यूज नहीं किया तो मुझे जो भी फाइल होगी पूरी की फाइल डिस्प्ले हो जाएगी. अगर मैं चाहता हूँ नहीं पहली दो लाइन उसकी डिस्प्ले हो जाए, आई कैन यूज हेड. एंड सिमिलरली यू कैन यूज टेल ऑल्सो, इट्स अप टू यू. अगर मुझे अब लास्ट की कुछ लाइन्स चाहिए होंगी, I can use tail also. Then in that case, since the last two lines in this output are 54 and 54, you can exactly see the same thing on your screen. कि हमारे पास last में जो है, we have 54 and 54. So this is how you know you can combine different commands using pipelines. वो आपको easy रहेगा understand करना, या वो सीख सकते हो only when you can practice these things. तो दिस वॉज रिगार्डिंग द प्रीवियस वन, जो मैंने लास्ट टाइम आपको वर्बली बताया भी था कि यू कैन ऐड और यू कैन डिस्प्ले द सॉर्टेड फाइल और पर्टिकुलर जो उसमें कुछ ही रोज या कुछ ही एलिमेंट्स होंगे जो आपको डिस्प्ले कराने हैं, यू कैन डिस्प्ले दम एज वेल. तो हियर यू कैन ऑल्सो सी ये आप कैसे डिस्प्ले करा सकते हो अपनी फाइल वगैरह को. ठीक है, सो दिस वॉज रिगार्डिंग दैट. तो मैं इसे पहले क्लियर कर देता हूँ. आज जो मैं अभी आपको आपके साथ डिस्कस कर रहा था, सो दैट वाज बेसिकली ट्रांसलेट कमांड, टी आर, दैट इज रिटन एज टी आर. एंड दिस ट्रांसलेट कमांड जो है, इसका जो है नो डाउट इट इज़ इम्प्लीमेंटेड ऑन ए पर्टिकुलर और ए सिंगल कैरेक्टर, नो डाउट ऑन ए ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स भी हम इसको यूज़ कर सकते हैं. देन वी हैव टू क्लोज इट इन कोट्स. यूजली जो हम टी आर कमांड यूज़ करते हैं, this is used for single characters or at a character level. So basic iska character level hai, we can group them also. ha aapko ek cheez jo isme tr command mein dhyan rakhna hai, so wo ye hai ki ye jo tr command hai, this basically expects the output from input from the standard input. that means is ye file name directly nahi likha, jaise hum copy ya dusri commands mein ya cat command mein seedhe file name likhte hain na, uske baad command ke baad, tr will not take that. theek hai, because isko lagta hai ki jab bhi mujhe input aayega, that input should come from the keyboard itself, wo keyboard se aana chahiye. ab kyunki standard input keyboard hai aur mujhe redirect kar raha hai, redirect means main kehta hu usko nahi, aapko input kisi file se aayega. to if i am saying ki kisi file se aayega, इन दैट केस इसका मतलब हुआ कि जो मेरे पास क्या कहते हैं इसको इनपुट है, दैट इज रिडायरेक्टेड. ठीक है, सो दैट्स व्हाई आई माइट हैव टू यूज द इनपुट रिडायरेक्शन हियर. ठीक, इन केस ऑफ टी आर कमांड. ठीक है, तो टी आर कमांड जो है द सेम थिंग वॉज डन इन वी आई एडिटर यूजिंग एस सबस्टिट्यूशन. ठीक है, तो वी आई एडिटर से फॉर एग्जाम्पल लेट मी फर्स्ट ओपन फाइल विद अ वी आई एडिटर. मैं लिखता हूँ वी आई स्पेस वी हैव अ फाइल विद ए आई गेस 4 times b. लेट मी सी, हाँ तो फाइल मेरे पास ओपन हुई. इन दिस केस इफ आई हैड टू मेड एनी सब्स्टिट्यूशन, आई हैड टू प्रेस एस्केप देन डॉलर, आप नीचे देख सकते हो, फिर इसके बाद मुझे एस लिखना होता था, देन स्लैश, देन जो भी सब्स्टिट्यूशन करनी होती थी वो मैं सब्स्टिट्यूशन करता था. एंड अल्टीमेटली दैट वाज टू बी फॉलोड बाय, से सपोज ए इज टू बी रिप्लेस्ड बाय बी, देन आई हैव टू राइट जी. जी स्टैंड्स फॉर ग्लोबल एवरीवेयर. ठीक है, तो दिस वाज इन केस ऑफ वी आई एडिटर जो हमने लास्ट टाइम पे किया हुआ था. ठीक है, तो यहाँ पे अब जो यही चीज है, मुझे अब वी आई एडिटर में नहीं जाना है, मैं चाहता हूँ डायरेक्टली फाइल पे अप्लाई हो जाए. फॉर दैट केस आई कैन यूज टी आर. ठीक है, आई कैन यूज टी आर. अभी चलिए लेट अस फर्स्ट मेक द कंटेंट्स ऑफ दिस फाइल विजिबल सो दैट इट बिकम्स ईजी फॉर अस
see the difference in the output when some changes are made in this file. So here you can see the input or a file named as abb. So iske paas kuch hamare paas data hai. Now if I have to change the data, so in that case kaise hum change karenge? For that case I have to write tr space then single quotes mein हमें लिखना है वो कैरेक्टर. नाउ दिस कैरेक्टर कैन बी अ ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स एज वेल. से फॉर एग्जांपल आई मे से दिस, आई हैव अ डिलिमिटर. यहाँ पे मेरे पास डिलिमिटर है ना, ये भी डिलिमिटर है, ये भी डिलिमिटर है, ये भी डिलिमिटर है. तो मैंने रखा कि भाई मुझे चेंज करना है किसको, डिलिमिटर को. एंड इसके साथ ही मैं कंबाइन भी कर सकता हूँ. मेरे पास डेट जो है, डेट में सेपरेशन के लिए मैंने यूज़ किया है हाइफन, तो मैंने हाइफन भी डाल दिया यहाँ पे. मैंने कहा इन दोनों चीज़ों को आपको चेंज करना है या रिप्लेस करना है. किससे रिप्लेस करना है? लेट अस से सपोज आई एम रिप्लेसिंग इट विद स्लैश, सॉरी सिंगल कोट्स में विद स्लैश एंड कोलन फॉर एग्जांपल, देन कोट्स को क्लोज. लेकिन आपको यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान ये भी रखना है कि जितने आप चेंज कर रहे हो, हम चेंज कितने को कर रहे हैं, कितने सिम्बल्स है, कितने कैरेक्टर्स को चेंज कर रहे हैं, वी आर चेंजिंग टू कैरेक्टर्स. ठीक है, सो दैट मीन्स वी शुड हैव देयर रिप्लेसमेंट एज वेल. दैट मीन्स इन द सेकेंड ग्रुप और इन द सेकेंड सिंगल कोट वी शुड हैव द मैप्ड और द सेम नंबर ऑफ सबस्टिट्यूशन एज वेल. तो अगर हमारे पास पहले में दो सबस्टिट्यूशन हैं तो दूसरे ग्रुप में भी हमारे पास दो सबस्टिट्यूशन होने चाहिए. ठीक है, सो दैट इट मैच द फर्स्ट. दैट मीन्स जो पहला ग्रुप का पहला है, इट विल बी यू नो रिप्लेस्ड बाय द फर्स्ट कैरेक्टर ऑफ द सेकेंड ग्रुप. इसी तरह सेकेंड जो है रिप्लेसमेंट या सेकेंड कैरेक्टर जो है पहले ग्रुप का, दिस विल बी रिप्लेस्ड बाय द सेकेंड कैरेक्टर ऑफ द सेकेंड ग्रुप. सो कॉरस्पॉन्डिंगली वी कैन से वन टू वन यहाँ मैपिंग है. पहला पहले के साथ रिप्लेस होगा, दूसरे दूसरे के साथ रिप्लेस होगा, तीसरा तीसरे के साथ रिप्लेस होगा, एंड सो ऑन सो ऑन. अब चूंकि यहाँ मुझे जो है, मैंने कहा आपको यहाँ जो है वी हैव टू यूज इनपुट रिडायरेक्शन because it basically expects the input from the keyboard, since the input usually when we are making any translations or any substitutions so we may have already existing files. In that case ab hum isko file name denge. To file name kya hai? File name is abbb whatever jo bhi hai. Theek hai, to iske baad I can press enter. Here you can see the output on your screen. Since again whenever these जो ट्रांसलेशन या मैं फिल्टर्स यूज़ कर रहा हूँ, इनका जो इफेक्ट होता है दैट इज़ टेम्पररी. टेम्पररी मीन्स दी चेंज आर नॉट बेसिकली मेड इन द एक्चुअल फाइल. ठीक है, तो आप देख सकते हो ट्रांसलेशन यहाँ पे हो रही है. इन दैट केस हमारे पास अब स्लैश हैं वगैरह हैं. ठीक, तो इनपुट यहाँ से अब दो चेंज हो गई, एक स्लैश एंड एक सेमी कोलन जो है हमारे पास चेंज हो गया यहाँ पे, या hyphen is replaced by semicolon. So similarly we can have multiple characters. ठीक है, तो पहला ग्रुप वो कैरेक्टर होगा जिन्हें हमें चेंज करना है, दूसरा ग्रुप वो कैरेक्टर होगा जिनसे हमें उन्हें चेंज करना है, then finally we may have a file name as well. Similarly we may have you know same file हमारे पास हो सकती है. तो in that case जो file होगी हमारे पास sometimes ग्रुप ऑफ कैरेक्टर जैसे हमें देने होते हैं, फॉर एग्जाम्पल अपर केस टू लोअर केस या लोअर केस टू अपर केस अगर मुझे चेंज करना है, अगेन वी कैन यूज द कैरेक्टर सेट ओवर हियर. कैरेक्टर सेट में मैं बोल सकता हूँ ए टू जेड जो है दीज आर टू बी रिप्लेस्ड बाय. किससे रिप्लेस करेंगे हम? वी विल रिप्लेस देम विद ए टू जेड, then single quote close and file का नाम है A1234. Then I'll press enter. Here you will see now the changes have been made. देखिए यहाँ जो है hyphen वापस आया मुझे, क्यों? क्योंकि original file में hyphen है. यहाँ पे मुझे ये piping वाला vertical line वापस आया क्योंकि original file में है. Because मैंने कहा ना आपको कि इनका effect temporary रहता है. हाँ, if we want to make this as a permanent, then we can redirect the same input. ठीक है, सॉरी सेम जो हमारे पास चेंज हो रही है, वी कैन रिडायरेक्ट इट टू द सेम फाइल. तो दैट मीन्स अगर मैं इनपुट ले रहा हूँ ये वाली फाइल, मैं इसको आउटपुट भी कर सकता हूँ इसी फाइल में. आई कैन राइट ग्रेटर देन और राइट शिवरन
then the same file name again, so same change will be made to the same file. So in that case, that will be a permanent. Okay? But since we usually need these temporary changes, so that's why हम यहाँ भी फिलहाल जो है आउटपुट फाइल नेम नहीं ले रहे. तो यहाँ देख सकते हो यहाँ जितने भी कैरेक्टर्स हैं अल्फाबेट्स हैं रादर दोज हैव बीन चेंज टू द अपर केस. तो क्यों? क्योंकि मैंने यहाँ ट्रांसलेट यूज किया हुआ है टी आर. ठीक है, अगेन इस ट्रांसलेट जो हमने चाहे पहली वाली कमांड या दूसरी कमांड यूज की है, अब वी कैन सेम यू नो कंबाइन द सेम थिंग विद अवर जो मैं कह रहा था आपको हेड वगैरह डैश एन. So suppose we want only the first two lines to be displayed, in that case you will have only first two lines. If you want last two lines, last three lines, whatever may be your requirement, you can do the same thing. That means again here, जैसे sort में हमने combine किया था, यहाँ पर भी हमने combine किया. So the first file that is on your screen, it is the actual file. Then we modified the file with some characters, ठीक है? And here again, we changed the alphabets from lowercase to uppercase. And in the fourth output, we just saw or we just, you know, displayed on the screen only the first two lines after making certain changes in our file. ठीक है, ये translate है. Similarly, we can also delete, you know, जो हमारे पास changes वगैरह है या कुछ पर्टिकुलर कैरेक्टर्स वगैरह हैं, हम उन्हें डिलीट भी कर सकते हैं. देर आर ऑप्शन, वी कैन स्क्वीज द स्पेस इन, जो मैं लास्ट टाइम आपको बता रहा था वो भी हम देखेंगे. या जो कंप्रेस करना है मल्टीपल कैरेक्टर्स वगैरह को, वो भी हम कर सकते हैं. या वी कैन समटाइम्स यू नो चेंज चेंज द ऑप्शन, और चेंज द ऑप्शन मीन्स वी कैन डू द इनवर्स or reciprocal of that option. See, for example, if I have an option that is dash hyphen d, which deletes basically. So if I give in this translate command dash d followed by you know that character and the file name, so those characters in the file name will be deleted. Now if I put just a c, which stands for complement, before that d, so I will write dash cd. I'll show you in an example. तो इसका मतलब होता है डोंट डिलीट दीज थिंग्स एंड डिलीट रेस्ट ऑफ द थिंग्स. ठीक है, तो अभी हम देखेंगे. जैसे फॉर एग्जांपल मैं इसी टी आर के रिगार्डिंगली, जैसे फॉर एग्जांपल आई मे डू वन थिंग, आई मे राइट ऑन माय दिस टर्मिनल, सिंस ये शेल प्रोग्रामिंग वगैरह का पार्ट हो जाता है, बट इट इज रिलेटेड टू टी आर. सो मैं यहाँ जस्ट आपको दिखा दूँ, आई कैन राइट दिस थिंग ऑल्सो, देन फॉलोड बाई कोट. Then I have vertical and hyphen, then single quote, then semicolon, then exp2. Let me write it. This is expression 1. ये इसलिए मैं यहाँ दिखा रहा हूँ, अभी आपको बता रहा हूँ बताऊँगा कि मैंने ये क्यों लिखा. सो दिस इज बेसिकली सेम, ये जो मैंने लिखा ना एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन 1 में अब मैंने क्या रखा, ये दोनों चीजें हैं, और एक्सप्रेशन 2 में मैंने क्या रखा, ये दोनों चीजें. सो दिस इज सेम एज दैट ऑफ दिस थिंग कमांड. अब चूंकि मैंने ये एक्सप्रेशन 1 एंड एक्सप्रेशन 2 इसलिए लिखा, समटाइम्स वी मे हैव अ बिगर एक्सप्रेशन एंड वी मे हैव टू यूज दीज एक्सप्रेशंस अगेन एंड अगेन ऑन आवर टर्मिनल. इन दैट केस मैंने क्या कहा, मैंने एक वेरिएबल बनाया जिसका नाम एक्सप्रेशन 1 है, दूसरा वेरिएबल बनाया जिसका नाम एक्सप्रेशन 2 है. उन वेरिएबल्स में मैंने कुछ डेटा रखा, ठीक है. नाउ उसी डेटा को मुझे बार बार यूज करना है, जैसे हम करते आ रहे हैं, ठीक है. प्रॉम्प्ट मेरे पास वापस आया. नाउ आई कैन अगेन यू नो लेट मी फर्स्ट डिस्प्ले द कंटेंट्स ऑफ कैट, सो दैट आपको पता चले कि कैट में हमारे पास एबीबी में बेसिकली है क्या, ठीक है. ये चीजें हमारे पास, ठीक है, ओरिजिनल फाइल वापस है ना. तो मैं चाहता हूँ जो मैंने पहली कमांड की थी ना एग्जीक्यूट, मैं फिर से करूँ वही कमांड एग्जीक्यूट, बट नाउ हियर आई विल यूज नाउ वेरिएबल्स फॉर दैट. तो मैं सिंपली लिखूंगा, मैं लिखूंगा टी आर, ठीक है, टी आर में डबल कोट्स में डॉलर, क्योंकि वैल्यू डालना है ना, तो आई विल यूज डॉलर ई एक्स पी 1.
तो दैट मीन्स दिस बेसिकली मीन्स यहाँ पे आपको क्या डालना है, आई हैव टू पुट हियर दिस वर्टिकल लाइन एंड हाइट। तो इसको मुझे किससे चेंज करना है, एक्सप्रेशन टू से। आई कैन राइट डॉलर ई एक्स पी टू देन क्लोज दिस एंड ऑन विच फाइल आई हैव टू अप्लाई दिस, आई हैव टू अप्लाई दिस ऑन फाइल ए बी बी बी। ठीक है, जो ही मैं कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो चेंज आई, बिल्कुल वही आउटपुट आया मेरे पास जो मेरे पास ये वाली जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ जब मैंने ये वाली कमांड एग्जीक्यूट की थी, बिल्कुल सेम आउटपुट आया नीचे भी जब मैंने ये वाली कमांड एग्जीक्यूट की। बट द ओनली डिफरेंस इज आई हैव मेड द यूज ऑफ वेरिएबल्स। किस लिए, क्योंकि अब जितनी देर मेरा टर्मिनल है उतनी देर टर्मिनल के पास ई एक्स पी वन और ई एक्स पी टू में ये वैल्यूज स्टोर है। सो अगर मुझे अपने टर्मिनल पे इन दो ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स की नीड है, ठीक है, तो आई कैन चेंज और आई कैन यूज, तो आई कैन यू नो द सेम कमांड जो है थोड़ा बहुत अब मैं इसमें मॉडिफाई कर सकता हूँ, मुझे फिर बार बार वो लिखने की जरूरत नहीं है। आई कैन सिंपली डू वन थिंग, देखिए छोटी सी मैंने एक्सप्रेशन में मॉडिफिकेशन की, बाकी चीज मुझे लिखने की जरूरत नहीं पड़ी। तो वी कैन हैव द रेसिप्रोकल ऑफ व्हाट वी डिड जस्ट मोमेंट बिफोर। तो हम जो है इन कैरेक्टर सेट्स को या ग्रुप ऑफ कैरेक्टर्स को जो हमें ट्रांसलेट कमांड के थ्रू यूज करनी है, वी कैन कंबाइन देम इन और वी कैन यू नो ग्रुप देम एंड डिक्लेयर देम एज सम सॉर्ट ऑफ ए वेरिएबल एंड वी कैन अल्टीमेटली यूज द वैल्यू ऑफ द वेरिएबल्स। तो बार बार मुझे वो ग्रुप बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो दिस इज वन ऑफ द एडवांटेज। ठीक है, बाकी मैंने हेड वगैरह आपको बोला कि हेड वगैरह कमांड कैसे हम यूज कर सकते हैं इसके साथ। लेट मी फर्स्ट क्लियर दिस। इसी के साथ साथ मैं मुझे कभी कभार जो है आई माइट हैव टू डिलीट समथिंग। सो डिलीट समथिंग करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, आई माइट और आई हैव टू यूज सिंपली टी आर डैश डी देन ग्रुप, कितने भी कैरेक्टर्स क्यों ना उसमें वो देना है मुझे। उस चीज के लिए आई विल टेक अनदर फाइल। सो आई हैव अ फाइल नेम्ड एज ए बी बी टू। तो यहाँ देख सकते हो आई हैव अ कंटेंट 2/3 जिसको मैंने सॉर्ट भी किया था थोड़ी देर पहले। इसी जो फाइल को जो है नाउ आई विल डिलीट समथिंग इन इट। तो डिलीट कैसे करेंगे, आई सिंपली राइट टी आर डैश डी। अब इसमें डिलीट करना है, किसे डिलीट करना है, दैट यू हैव टू प्रोवाइड विद योर विद इन कोट्स से फॉर एग्जाम्पल एंड सेइंग स्लैश देन आई एम यू नो क्लोजिंग, और फॉर दैट मैटर जो पुरानी फाइल थी आपको उसमें भी कर सकते हो, देयर इज नो सच थिंग हार्ड एंड फास्ट रूल, उस पर भी हम अभी थोड़ी देर में करेंगे। स्लैश देन आई हैव फाइल नेम ए बी बी टू देन आई विल प्रेस एंटर। ठीक है, वार्निंग बैक स्लैश एट द एंड ऑफ द स्ट्रिंग इज नॉट पोर्टेबल। तो यहाँ देख सकते हो हियर 2, 3, 4, 5, 6 नाउ दे आर विदाउट 1, 2 यहाँ पे था ना, तो इस वाली फाइल में नहीं है, इट जस्ट गिविंग अ वार्निंग। ठीक है, बट जो भी आपके पास है वो हमारे पास क्या है। अब इसने क्या दिया, एन अनएस्केप्ड ब्लैक बैक स्लैश एट एंड ऑफ द स्ट्रिंग इज नॉट पोर्टेबल। दिस इज बेसिकली क्योंकि एंड ऑफ द लाइन होती है ना हमारे पास, दैट इज गिवन बाय स्लैश एन, स्लैश एन स्लैश एन है, इसमें क्या रहा है कि वो पोर्टेबल नहीं है, वो डिलीट नहीं हुआ, बिकॉज दैट इज अ पर्टिकुलर मीनिंग। तो फिलहाल जो हमें रिक्वायरमेंट थी वो फुलफिल हो गई हमारे पास डैश डी से। नाउ अगर मैं कंटेंट्स फिर से चेक करूँ फाइल की, सिंस फाइल में कोई चेंज नहीं आई होंगी ना, तो सेम होगी, मुझे जस्ट मॉडिफाई करना है। मैंने अभी आपको कहा ना कि मुझे अब इसे चेंज करना है, चेंज मीन्स रिवर्स इसका। इफ आई राइट सिंपली सी विच स्टैंड्स फॉर कम्प्लीमेंट, ना कम्प्लीमेंट द डिलीट ऑप्शन, कम्प्लीमेंट द डिलीट ऑप्शन मीन्स इससे पहले मैं कह रहा था इस चीज को डिलीट करो, कम्प्लीमेंट मीन्स उसका उल्टा करो, नेगेट करो। दैट मीन्स आई एम सेइंग नाउ डोंट डिलीट दिस थिंग एंड डिलीट एवरी अदर थिंग। सो इसका मतलब हुआ कि फाइल में जो है जो डिस्प्ले है वहां पे जो भी मेरे पास डेटा है, डिलीट ऑल दोज थिंग्स बट जस्ट कीप दिस थिंग इन इट जो मैं इस कोट में रख रहा हूँ विच इज माई स्लैश। ठीक है, तो व्हेनेवर वी आई विल प्रेस एंटर की यू विल सी स्लैश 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 देन फॉलोड बाई द, यहाँ पे आप देख सकते हो 4 स्लैश आ गए ना, ये 1, 2, 3 एंड 4 दीज आर द 4 स्लैशेज दैट एक्चुअली आर देयर इन द फर्स्ट लाइन ऑफ माई फाइल। एंड उसके बाद मेरे पास प्रॉम्प्ट आया एंड मैसेज आ गई, या सॉरी प्रॉम्प्ट आया नेक्स्ट टाइम। ठीक है, तो
बेसिकली फाइल तो ओरिजिनल हमारे पास एज इट इज है, बट इट वॉज जस्ट टू शो हाउ वी कैन कम्प्लीमेंट. ठीक है, कम्प्लीमेंट मीन्स कि उसका उल्टा करना है. हम कहते हैं ना वंस कम्प्लीमेंट निकालना. सो इफ आई हैव वी हैव सम बाइनरी नंबर्स एंड वी ट्राई टू फाइंड द कम्प्लीमेंट ऑफ दैट एंड वी व्हाट वी डू द इनवर्स. इफ देयर इज वन वी राइट जीरो इन अवर यू नो न्यू स्ट्रीम. इफ देयर इज जीरो इन द एग्जिस्टिंग स्ट्रीम और नंबर ऑफ और इन बाइनरी नोटेशन देन वी जस्ट यू नो रिप्लेस इट बाई वन. सो जीरो इज रिप्लेस बाई वन, वन इज रिप्लेस बाई जीरो इन केस ऑफ कम्प्लीमेंट. वन इज कम्प्लीमेंट की जब हम बात करते हैं या कम्प्लीमेंट सिंपली. तो यहाँ पर भी हमने अपने ऑप्शन को कम्प्लीमेंट कर दिया. मैंने कहा कि आपको डिलीट करना था, ठीक है, नॉर्मली जब हम डी लिखेंगे. लेकिन मैंने अगर उससे पहले सी लिखा तो आई एम सेइंग डिलीट, डोंट डिलीट दिस थिंग, विच इन रिवर्स मीन्स डिलीट रेस्ट ऑफ द थिंग बट कीप दीज थिंग्स इंटैक्ट. ठीक है, तो हमारे पास जो है देयर वर सम ऑफ द ऑप्शंस. ठीक है, इसके बगैर वी मे यू नो समटाइम्स अगर हमें इंसर्ट करने हैं स्लैश वगैरह या अपनी फाइल में, वी कैन डू दैट ऑल्सो. और वी कैन राइट द ऑक्टा डेसिमल नोटेशन फॉर दोज स्पेशल सिंबल्स एज वेल. कभी कभार अगर हमें करना होगा, से फॉर एग्जाम्पल अगेन आई डिस्प्ले द कंटेंट्स ऑफ द फाइल. Now contents of the file is 2/3/6. Now if I want this tr, this is slash. Now I want this to be replaced by the new line. New line means now 2 should be in one line, the 3 should be below that, 4 should be below that, and not in the same line. यहाँ देख सकते हो जब मैंने slash को delete किया हुआ था, तो in that case यहाँ एक ही line में आए. अब मैं चाहता हूँ इसको नहीं एक ही line में ना आए बल्कि 2 एक लाइन में आए, 3 एक लाइन में, 4. दैट मीन्स आई हैव टू पुट द न्यू लाइन कैरेक्टर एंड द ऑक्टा डेसिमल फॉर दैट इज दिस इज बेसिकली एन. ठीक है, तो किस फाइल में आपको डालना है इसको, द फाइल नेम इज avv2. अब मैं इसको करता हूँ एक और ऑप्शन ऐड, दैट इज हेड डैश एन, दिस इज सपोज 6 ओनली, दैट मीन्स फर्स्ट 6 लाइन. तो जो ही मैं एंटर प्रेस करता हूँ, यू कैन सी नाउ ओवर हियर 2, 3, 4, 5, 6 एंड 54. क्यों? क्योंकि मैंने 6 लाइंस बोली, वो 5 बन जाती है और ये 6 बन जाती है. अगर मैं कम कर दूँ इसको 3 या 4 कर दूँ तो मुझे पहले ही 2-3 वाली दिखेंगी, 2, 3, 4. ठीक है, वी कैन रिप्लेस द कैरेक्टर नॉट डायरेक्टली बाय कैरेक्टर एज वेल, बट वी कैन यूज द ऑक्टा डेसिमल इफ वी हैव ASCII कोड इन ऑक्टा डेसिमल नोटेशन, तो वी कैन रिप्लेस दैट ऑल्सो. ठीक है, तो ये ऑप्शन भी हमारे पास अवेलेबल है कि हम फिर एंटर न्यू लाइन में, यहाँ पे न्यू लाइन कैरेक्टर यूज किया है इसके बदले. ठीक है, वी माइट हैव सम मोर यू नो ऑप्शंस अवेलेबल विद दिस ट्रांसलेट और TR कमांड. तो इट इज सजेस्टेड दैट यू ट्राई आउट दीज थिंग्स. फिलहाल जो इम्पोर्टेंट थी हमारे पास वो मैंने यहाँ आपको बता दी. फिर नॉर्मली हमने ट्रांसलेट यूज़ किया, फिर डिलीट हमने किया, फिर सी. हाँ, वन मोर इज देयर, दैट इज कॉल्ड एज यू नो स्क्वीज और कंप्रेस करना. ठीक है, स्क्वीज और कंप्रेस करना, व्हाट डज दैट मीन्स? दैट मीन्स बेसिकली इफ देयर एनी कैरेक्टर और अ स्पेशल कैरेक्टर, इफ इट्स ऑकरेंस और फ्रीक्वेंसी इज मोर देन वन एट अ टाइम और कंसेक्यूटिवली इट इज मोर देन वन, एंड इन दैट केस we can reduce the occurrence to a single occurrence only. ठीक है, so say so for example I have cat. In this case here you can see I have a space. ठीक है, multiple spaces. We have 2 spaces here. We have 1, 2, 3, 4, 5 spaces over here. So now because this space is taken as a character as well, so I can you know reduce the space. इन सर्टन केसेस अगर मुझे ज़रूरत पड़ी, फॉर दैट केस जो TR कमांड है वी कैन यूज दैट S ऑप्शन, डैश एस S. दैट मीन्स अब मैंने इसमें क्या किया, आई विल गिव जस्ट अ स्पेस इन इट. ठीक है, तो मैं कह रहा हूँ स्क्वीज करो, किस कैरेक्टर को स्क्वीज करो, स्पेस को, किस फाइल में, avvd फाइल में. ठीक है, एंड सपोज मैं एंटर कर रहा हूँ, नाउ हियर यू कैन सी. ठीक है, मल्टीपल जो हमारे पास स्पेसेस थी दोज हैव बीन रिड्यूस्ड टू द सिंगल स्पेस. ठीक है, ये ऑटोमेटिकली रिड्यूस करता है सिंगल स्पेस. तो दैट्स व्हाई यहाँ पे मैंने आपको कहा था 1, 2, 3, 4, 5 स्पेसेस थी दैट हैव बीन रिड्यूस्ड टू
वन टू थ्री स्पेसेस थी, यहाँ एक ही रखी हुआ, तो शाह के पास यहाँ दो स्पेसेस थी, दोज हैव बीन रिड्यूस्ड टू द सिंगल। इसी तरह बट के पास भी दो स्पेसेस थी, दोज हैव बीन रिड्यूस्ड टू द सिंगल। तो सिमिलरली अगर मेरे पास कोई फाइल होगी, ठीक है, टी आर डैश एस ए, नाउ आई एम सेइंग कि इफ देयर आर कंसेक्यूटिव मल्टीपल सीक्वेंसेस ऑफ ए देन रिड्यूस देम टू द सिंगल सीक्वेंस, सो आई एम राइटिंग से सपोज एस एच ए ए ए एच आई डी। अब ए ए की कितनी सीक्वेंसेस हैं, वी हैड फोर सीक्वेंसेस, नाउ वंस आई प्रेस एंटर दैट सीक्वेंस बिकेम ओनली वन, सो दिस इज विद द हेल्प ऑफ डैश एस। सिमिलरली इफ आई राइट से सपोज नाउ बी एच ए ए टी बट, सो वेन आई प्रेस एंटर इट विल बी रिप्लेस टू द ओनली सिंगल। सो इफ आई हैव टू लीव फ्रॉम हेयर आई विल सिंपली प्रेस कंट्रोल डी, ठीक है। तो ये मैंने इनपुट दिया था कीबोर्ड से, क्योंकि फाइल नेम मैंने इस बार नहीं दिया था इस कमांड में, तो जब मैं फाइल नेम नहीं दूंगा तो इनपुट कहाँ से लिया जाता है, स्टैंडर्ड इनपुट से विच इज़ अवर कीबोर्ड। यहाँ एस एच ए ए मैंने इसको बोला था रिड्यूस करो टू द सिंगल ऑकरेंस, तो पहले नाम में चार बार थी, तो दैट हैज़ बीन रिप्लेस टू द सिंगल, यहाँ पे जो है दिस इज माई आउटपुट फॉर दैट। इसी तरह यहाँ बट मैंने जो लिखा है दैट हैज़ वन टू थ्री फोर फाइव ऑकरेंस ऑफ ए, सिंगल। तो ये खाली स्पेस को नहीं था, जैसे मुझे आपको दिखाना था कि नॉट ओनली स्पेस बट इट कैन यू नो स्क्वीज अदर कैरेक्टर्स एज वेल, जो भी आपने सिंगल कोट में ऑप्शन के बाद किया हुआ होगा। ठीक है, तो दिस इज रिगार्डिंग द टी आर कमांड। ठीक है, इसके बाद हमारे पास और जो है क्या कहते हैं इनको, फिल्टर है जो मैंने कहा था आपको एट द बिगिनिंग ऑफ द क्लास, दैट इज जी आर ई पी एंड वी हैव सेड एस ई डी। ठीक है, तो आई गेस हमारे पास मच टाइम इज लेफ्ट इन दिस क्लास, 15 मिनट्स की क्लास अलाउ हो पाए, जिस 5-6 मिनट हैं, बट आई विल डू वन थिंग, आई रिक्वेस्ट ऑल द पार्टिसिपेंट्स कि आप जो हैं अपने से ज्वाइन करें, नो अटेंडेंस, सी आर विल मार्क द अटेंडेंस इन द मीन टाइम, आप सारे रहे और अगेन जो है आप सारे रिजॉइन करें जस्ट फॉर 10 मिनट्स, नॉट मोर देन 10 मिनट्स। अब क्योंकि अगर मैं अभी स्टार्ट कर दूंगा तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है फिर मीटिंग एंड होगी, फिर टॉपिक रह जाता है, सो इट्स बेटर कि वी डू वन थिंग, हम जो है हम नए से ज्वाइन करेंगे सारे, ठीक है, जस्ट ओनली फॉर 10 मिनट्स। इसलिए मैंने क्लास भी सवेरे ली थी बिकॉज मैं अभी थोड़ा बिजी हूँ 1-2 दिन, तो काइंडली कोऑपरेट कीजिएगा, मे बी क्लास कभी कभार मेरी सुबह शाम में थोड़ी क्योंकि मॉडिफाई हो जाए कल और परसों के लिए, तो थोड़ा वो आप ठीक है कोऑपरेट कीजिए मेरे साथ इन 1-2 दिन, ठीक, ओके, आई यू नो एंड दिस मीटिंग एंड होप ऑल विल जॉइन अगेन, एंड दिस इज रयान हियर। So anyone CR or second CR kindly mark the attendance, ठीक है, जो भी mark करना चाह रहा है मैं फिर meeting end करूँगा, just convey to me that I have marked the attendance, तो मैं meeting end करूँगा फिर। Because I guess he's not there, Ryan.
Alina is, I guess, here. She can also mark the attendance. As in, mark the attendance. Finally, message text in the chat box. Okay, fine, beta. Thank you. आप मुझे फिर सेंड कीजिएगा व्हाट्सएप पे. सो ऑल द पार्टिसिपेंट्स, वी हैव 75 पार्टिसिपेंट्स, सो ऑल शुड रीजॉइन. ठीक है, मैं मीटिंग एंड कर रहा हूँ, आप ऑर्गेनाइज से ज्वाइन कीजिए सर.